इसका क्या भाई फिर नए में पकड़ने तो करेगा। मैं तो कह रहा आप इसे लेके जाओ ना, आप दो से चला के लाओ इसे। नए बैट और पिछली बात नहीं कर रहे, दब ले रहा है। मैं बोल रहा ये दब ले रहा है तुम्हारा ये तब गाड़ी निकल के चला के लाओ। और यहाँ पे ब्रेक मारना, यहाँ पे खड़ा हुआ, अगर यहाँ पे गाड़ी रुकी ना, मैं यहाँ पे गाड़ी लेके चला जाऊँगा। तो हेलो गाइस, बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज मैं यहाँ पे सर्विस कराने के लिए, तो भाई गाड़ी की मैं बहुत ज़्यादा सीन बकचौदियाँ हो गई है। तो हमारे भाई ने फाइनली सर्विस करा लिए और यहाँ से निकलते हैं। और सामने सीन चेक करो भाई, छतरी काफ़ी देर से आ रखे हैं, 4 हैं। हेलीकॉप्टर बनवाना चाह रहे हैं तो ये गाड़ी का भाई जान इसके सॉकर ऐसे हुए। तो भाई अपनी गाड़ी लेके चलते हैं। पड़ा होगा ना अभी, इसमें ऑयल पड़ा होगा अभी। तो भाई कह रहा भाई धुआं तो निकल रहा है, तो जहाँ तक ये वो इंजन में जो ऑयल वगैरह निकल रहा था, तो जैसे एक तरफ होती रहेगी तो निकलेगा, ये आग तक चल जाएंगे धीरे धीरे। तो गाइस अब दिखाऊंगा मैं आपको क्या सीन हुआ है यहाँ पे। काफ़ी तगड़ा सीन हुआ था भाई। उस टाइम में सेटअप नहीं लगाया हुआ था, मतलब गली से गाड़ी आ रही थी और एक सीधी जा रही थी, और भयंकर भाई सीधा वाला काफ़ी ज़्यादा स्पीड में था, और मतलब समझ नहीं आया क्या सीन करा उन्होंने, भिड़ा दी भाई एक दूसरे में। तो देखते हैं, अगर गाड़ी यहीं पे खड़ी हुई तो आपको ज़रूर दिखाऊंगा मैं सीन, क्या सीन हुआ है। आप देख भी सकते हो गाड़ी वाड़ी खड़ी हुई है, शायद लेके जा रहे हैं गाड़ी को। इधर जो
शायद गाड़ी को ले गए पुलिस वाले। और फटाफट चलते हैं यार घर, क्योंकि टाइम हो गया काफ़ी ज़्यादा। घर से ही फ़ोन आ रहे हैं। तो इस ब्लॉग में भाई इतना ही था। अगर ब्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कर लेना, और चैनल पे पहली बार तो सब्सक्राइब कर लेना। और ऐसे ही अपने भाई आकाश को प्यार देते रहो, मॉन्स्टर को। घर पहुंचने वाले हैं। और क्या बताऊं यार, जब मैं कैमरा बंद कर लेता हूं ना तो भाई पापा की परियों के ना काफ़ी क्यूट क्यूट रिएक्शन आते हैं। और कैमरा ऑन कर लिया तो ट्रैफिक देखने को मिलेगा आप सभी को। फ़िलहाल आपको मैं घर चल के दिखाता हूँ मेरी गाड़ी कैसी लग रही है, भाई क्या क्या काम हुआ है वो सब मैं आपको बताऊँगा। और भाई इंस्टाग्राम पे काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहे थे, जो मैंने अभी वीडियो अपलोड करी थी छपरी राइडर के नाम से। तो सीन वहाँ पे ये हो रहा था भाई, जैसे आप वीडियो में भी जाके देख सकते हो, वहाँ पे हम आराम से खड़े होके भाई अपनी रील्स की ना तैयारी कर रहे थे शूट करने की। तो उस टाइम पे सीन कुछ ऐसा होता है, जो बनी हेलमेट में होता है भाई, वो खड़ा होता है थोड़ा बाहर, गाड़ी से थोड़ा बाहर की तरफ को। तो भाई 2-3 झांझी लोग आते हैं, तो भाई उसके हाथ वूथ लग जाता है जैसे वो खड़ा रहता है। तो फिर आपस में बातचीत कर रहे थे हम, तो उसको लगा भाई, उसको बोल दिया उसने, और वो आगे फिर इतनी गाली गलौज बदतमीजी करता है। फिर बाद में चलो फाइनली वो सॉरी सारी मांग के चला जाता है अपने घर। तो इस टाइम लड़ाई के मूड में था नहीं, क्योंकि लड़ाई लड़ाई में यार कुछ नहीं रखा। हमें तो इतना ही लगता है भाई, घूमने फिरने सभी बाहर निकलते हैं तो घूमो फिरो, एंजॉय करो यार, चिल करो, बहसबाजी मत करो। और लड़ाई के मूड में कभी मत रहो, लड़ाई करके कभी किसी का फ़ायदा नहीं हुआ है। तो मैं आपको घर तो भाई अपनी गाड़ी ऐसे चमक रही है कुछ।